एक शिकारी अर्जुन एक अद्भुत हिरण की तलाश में घने जंगल में निकला। उसने हिरण का पीछा किया, जो उसे एक गुफा में ले गया। गुफा के अंदर अर्जुन ने हिरण को उसके दो छोटे बच्चों के साथ देखा। हिरण की आंखों में डर देखकर अर्जुन का दिल पिघल गया। उसने अपनी बंदूक नीचे रख दी और हिरण को छोड़ दिया। अर्जुन को एहसास हुआ कि शिकार करना गलत है, खासकर तब जब एक माँ अपने बच्चों की हिफाजत कर रही हो। उसने शिकार छोड़ने का फैसला किया। लाइक फॉलो भी करो।